सुड़बुड़ी दुड़बुड़ी पुरकी टिक्कीले कुरमुरी हो, हरी हरी चटनी का दगड़ी मिठी लाने ना बीसेरी हो। दिया खोला सपोड़ी पुरकी लोठा थे निद्यूला वथे छू छू कैरी की कुकर अड़गाण दूला बंदर भगाण दूला क्या चबा कालू क्या चबा मैं ताके लागे दूला क्या क्या ने दूला हाथी को अंडा हाथी को अंडा कच्चे यार लोटे मी मां अबे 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 कालू तू अनखाले की डकरी चाचा हां हां बहुत तेज होनो चाहिए तू अबे अबे जुट्टू फुलकी मां टिक्की मंगानो चाहिए वही टिकट है मैं ताके लाने देनो अच्छा वो उत्ती थकी दे दूलो तुम इनका बाल कितने खाने देना अबे अबे अभी तो बोली तीन गाना लगा के अभी बोली तीन गाना लगा के कि मैं आलू फुलकी खोला है ना आलू ठटे नहीं दूला अभी नहीं बोलती नहीं बैठ के पूछ अभी बोलती अभी अच्छा अच्छा तो यहाँ का मतलब यार त्यारो नाम लठेटा मेरे तो लठे को बाद यार क्या नाम तो ललित न ललिता हाँ यार क्या तो ललित चा पर कोई मंदिर का कच्चे यार लट्टे बुना देना ये लट्टे मैंने बोलो पिछने बता आवाज पिछने ये लट्टे इन मेरी मार खानो इन मेरी मार खानो तिने बोलो दी इंद्र भगवान जी 3-4 दिन हो गए हैं बारिश पे बारिश बारिश पे बारिश बारिश पे बारिश करे जा रहे हो। देख लो एक बार थोड़े से ओले गिरने दो या फिर बर्फ पड़ने दो, मैं ना आपकी बारिश पूरी बंद करवा दूंगी। लट्ठा भाई और कालू भाई ने ना मुझे बारिश बंद करने की ना निंजा टेक्निक बताई है, निंजा। परेशान हो गई मैं, बारिश पे बारिश बारिश पे बारिश। बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बारिश में कितना कीचड़ होता है यार गाँव में, ऊपर से गोबर की बदबू। हाय राम हाय राम हाय राम। मम्मी से बात करती हूँ फोन पे। हाँ हेलो, हाँ हेलो मम्मी। हाँ बेटा कैसे हो बेटा? हाँ मम्मी ठीक हूँ मैं एकदम मस्त हूँ गाँव में। मम्मी क्या हुआ, दिल्ली में सैटरडे संडे को कर्फ्यू लग गया है क्या? हाँ बेटा कांटे लग रखे हैं उस कोरोना पे, भीतर गोड़ रखे हैं जैसे ऊपर गोड़ते हैं गोरों को ना, गोर बकरों को ऐसे ही पोड़ रखे हैं। और कब आ रही है तो? कैसी बातें कर रहे हो यार मम्मी, खुद तो आप उबर गुडे रखे हो गोरों की तरह और मुझे भी बकरी बनाने के लिए बुला रहे हो क्या? मैं नहीं आ रही हूँ, मैं गाँव में मस्त हूँ। अच्छा मम्मी आप ना बारिश से परेशान मत होना है ना, मेरे पास निंजा टेक्निक है बारिश को बंद करने की। मम्मी ओ शिट यार, नेटवर्क प्रॉब्लम इन उत्तराखंड, फिर से फोन कर दिया। ये सीमा ये मोलम की एक बांचे खड़ी हुई, गंद सूंघना खूब लगनी सुमोले की। नहीं ताई परफ्यूम सूंघने का इतना शौक नहीं है मेरे को। अच्छा ताई एक सीक्रेट बताओ, अगर बहुत तेज बारिश हो रही हो और वो बंद ना हो रही हो ना, 2-3 दिन हो गए हो, तो उस बारिश को बंद करने के लिए अगर हम ओले को या फिर बर्फ को तोड़ें तो बारिश बंद हो जाती है क्या? हाँ? मतलब क्या वाला? अरे भाई किसने बोला दैट डजंट मैटर, बट ऐसा होता है कैसा होता है एक तो बताओ तो। अगर ओले को तोड़ दे या फिर बर्फ को तोड़ दे तो बारिश बंद हो जाती है। अरे केल बोलती मां के बान पगलेनी छे तू, यार छोड़ सारा तो छई सिन पागल और तू भी हूं दे गेहूं दगड़ पागल केल बोलती मां। ओके सॉरी। इधर आओ सुनो, इधर तो मामला इतना गर्म रहता है जितना गर्म तंदूर, तो इधर तो कुछ पूछना ही बेकार है। मैं ना कितली दीदी और दादी से पूछ के आती हूँ, तब तक आप वीडियो को लाइक करो ठीक है, वहीं मिलते हैं। तेरी बुद्धि सरकारी पेंशन छिन्ना तो त्यारे जाना को बाद एक पेंशन तू अपनी प्रिय नातनी कितली के नाम करेगी ना बोटी। दबोबा जाना को बाद जो के नाम होने ना मिल के कनाई एक क्या जो करा ले तू अपन नाम कोई कर साकोल का को भी दादी की चुकन से तब लोन छोरी कौन से दाना आदमी मुने छुई लगानी पागल। तो क्या तो चुप रह दी, तेरा अब ब्याह हो गया, तेरा बेगा से कोई मतलब नहीं। बॉडी एक कैरी चाट दुए कैरी, मेरा नाम तीते क्या तो अपन सास ससुरों ते राखी थी। अरे एक बात बता दी, तेरे साथ छेज ना सासू? हाँ छेज, पर तू नजर न मार, मेरे सास पेंशनर नहीं है। अबे दा
तब तो यह बहुत बड़ी समस्या थी यार। पर यार पितली ताकि तू यह न सोची कि मेरे सासू पिंसनेर नीचे हर गाल दबा मार दे। राम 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 ना तेरे से ना लटून ठमड़ा देने निर्भय छोरी कुछ भी बुनी रन शर्म नहीं आती थे दीप माथों को खींचो यूं दीप बोल सको दिया दिया। हाय हाय गुस्सा हाय हाय सासू परेड का प्यार है मर जावा गुड़ खाके न कर बात चुबा कितिल से तन बोले कर भाई तेरी गीच भी बहुत चंगी रेन भाई कुछ भी रेन बुने दाना जमो को सन गलत बात के पांच ठिकाना हुई छे बिंदिना बोटी बिंदिना बुलेन फिर म्यार बुलेन कनी लगे वालो आज तक म्यार बुले मोबाइल कभी हैरो झूल तो काटनी हमको म्यार बुले वहां पर सासू गाल दवा देलवा रात नीच में अनपढ़ तुआ वेर छोड़ तो वेर अनपढ़ ना बुबा अनपढ़ तो के बांचो भाई वे को बाबू तो खूब पढ़ाया लिखाया छिनु सब भादे ना अनपढ़ तो नहीं पर जमानो बुबा जमानो बारी खराब हो गया काल तो दबा भी दिया छिन गाल सास ससुरों को आफत वे जाना छिन बूढ़े दादा चल फिर नहीं सको ना छिना दबे दिन गाल भी भाई क्या बोना जमानो बॉडी मेरी तरफ से तो तू निस्पीक कर रहे मैं पर जाऊँ को बोल दूलू किया सदियों को गालू दबा ले परी बुढ़ड़ी ना दबे दूधी पिंसिन छिना और आई फोन 13 विची बुढ़ड़ी बड़मन हाँ जो भी करना बाद में करना पहले मेरा डाउट पूरा करो मेरा डाउट खत्म करो मैं एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम में हूँ जिसका सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है मेरे को अब मैं आखिरी सहारा आखिरी उम्मीद कितली दीदी पितली दीदी और दादी पे लगा के आई हूँ मेरा डाउट दूर करो वो डाउट सीमा कि कभी गोरम जया रहो और एमरजेंसी पाकिस्तान जान पाड़ू तो पानी के जगह में 7 डूंगा पर मुंडाए चुचुटान से भी काम हुए जालो अगर ये डाउट छे तो बिल्कुल सही नहीं छे बिल्कुल गलत छे ध्यान में आओ पानी का इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो अरे कब से कितनी चक्कर में डाउट पानी से रिलेटेड क्या तो बुबा पूछ लगी पूछ रही हूँ दादी पूछ रही हूँ पूछने के लिए ही आई हूँ तंदूर से डांट खा के मैं ये पूछ रही थी ना कि ना अगर बहुत बारिश हो रही हो ना बहुत बारिश हो रही हो और बारिश बंद ही नहीं हो तो बारिश बंद करने का क्या सॉल्यूशन हो सकता है छतरी बांध ले या ऊपर लुक जा बंद तो कान को करा बुबा डिफरेंट है आप तीनों के आंसर डिफरेंट है लेकिन जो आंसर मेरे को मिला है जिस पे मैं रिसर्च कर रही हूँ ना बिग रिसर्च उसमें से कोई आंसर मैच नहीं कर रहा है यानो को कांड छे तब लगानी कोई कांडे नहीं मेरे को एक बात बताओ सारे बताओ अगर बहुत तेज बारिश हो रही हो और बारिश को बंद करना हो और ओले और बर्फ पड़ रही हो तो क्या ओले या बर्फ को तोड़ने से बारिश बंद हो जाती है मत देखो मेरी तरफ ये मेरे को कालू भाई और लठे भाई ने बताया कि अगर ऐसा करते हैं तो बारिश बंद हो जाती है तो क्या वो राइट है ऐसा होता है गाँव में सीमा तू ना रे ए सीमा तू ना रे वे कालू और लठ्या के दगड़ तो जम्मा ना रे ये तो बादल सरकाण बोले ऐप से भी ज्यादा खतरनाक हुई जो डांडू पाड़ो बोला बरगा बंद हुए जेल मतलब ऐसा कुछ नहीं होता उन्होंने मेरे को बेवकूफ बनाया ना कुछ नहीं हो अरे वो पुराना बुढ़ा चाचा ना के दांडू फोड़ दिया वो बल तो बरका बंद हुए जांदा अब पुरानों की छींके लगाने बुबा तब कुछ छेनी छाई तो सब देख बाली की सब चीजों थे कि कैरी कारी की जन लुकों पे लगो तो छाई तब उन्होंने बुना रेंदा छा पुराना बुढ़ा छा बुबा पर हुंदू कैर देखा पर क्या बुन बुबा सब उम्मीदों परी रंदो ना हम पहाड़ी जीवन बुबा बहुत कठिन रहंद बहुत कठिन जीवन कटू तो हम प्रकृति पर निर्भर रंदो तो छोटी मोटी चीज हुंदो वाल कुछ हुंदो चुनी हुंदो तो भगवान जाने पर बोल बैठे थे चलो जो भी हो दादी इतनी मैं राइट थी और मैं कभी गलत नहीं होती हाँ जी तो बुजुर्गों बोली वाली कोई भी बात जो हमसे नुकसान नहीं पहुंचानी चाह वहीं पर हमेशा यकीन करनी चाहिए पर कोई चीज अगर नुकसान पहुंचानी चाह तो वहाँ पर यकीन नहीं करना चाहिए जन विश्वास जरूर होना चाहिए पर अंधविश्वास तक के ना पर यूं चीजों कोई नुकसान नहीं चाहिए कि ढांडू फोड़ने से बरखा बंद हो जाती है तो इस पर विश्वास करने में कोई हर्ज नहीं है तो आप भी दिखना रहो घपरोल पहाड़ी कॉमेडी यूट्यूब चैनल है रोज 11 बजे घपरोल पहाड़ी कॉमेडी में वीडियो आंदा एक भी बच जानकारी पर आनी रोज तो चैनल से सब्सक्राइब करो और प्योर पहाड़ी टेस्ट दिखने को ये चैनल से जुड़े रहो और बोलो सीमा पार्टी की जय।